तो खिल जाता है और सूर्योदय बंद हो जाता है तो बंद हो जाता है। और पत्ते कैसे कलर के होते हैं? पीले नहीं, हरे पीले पौधों के। और फूलों के देखिए पत्ते कैसे होते हैं? हरे। और फूल फूल कैसे लगते हैं खिलते हुए? और कितने सुंदर लगते हैं। और फूलों की माला भी बनती है, घर में बनाते हैं। फूलों का बहुत अच्छा लगता है, घर में सजावट करो फूलों की, रंगोली बनाओ फूलों की। और जी हमारे पत्ते कैसे लगते हैं? पत्तों से क्या होता है? हरे होते हैं, हरी घास होती है, भैंस भी खाती है हरी घास, पत्ते भी डाल देती है, डालती है गुलाब गुलाब के फूलों का कलर कैसा होता है? गुलाबी। और गेंदा के फूल का पीला। और सूरजमुखी के फूल का पीला। और कमल के फूल का गुलाबी। कितने सुंदर लगते हैं, खिलते हुए बाग में होते हैं, कितने अच्छे लगते हैं, महक की खुशबू आती है।